हाय फ्रेंड्स, आप सब लोग कैसा है। मेरा चैनल में आप सबको बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं सुकुमार। आज मैं आपको दिखाने वाला हूं फलूदा कैसा बनाते हैं। फलूदा तो बहुत टाइप का बनता है, लेकिन स्पेशल फलूदा कैसे बनाएं, मैं आज आपको इसका रेसिपी बताने वाला हूं। जो स्पेशल फलूदा होता है उसको आप कैसा बना सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप सबको एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, अगर आप चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। पास में जो बेल का आइकन है उसको दबा दीजिए, ताकि हमारा रोज़ अपडेट नया वीडियो आपको जल्दी मिल सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। ये फलूदा जो होता है आपका बहुत ही स्पेशल होता है। फलूदा बनाना बहुत ही आसान है, आप घर में भी बना सकते हैं, आप खुद भी बना सकते हैं। वीडियो को पूरा देखिए। मैंने ये खुद बनाया है, अपना दिमाग लगा के खुद बनाया है। फलूदा बनाने के लिए सबसे पहले तो आपको ले लेना होगा स्ट्रॉबेरी आइसक्रीम, उसके बाद आपको चॉकलेट आइसक्रीम, उसके बाद आपको ले लेना होगा वनीला आइसक्रीम। तीनों आइसक्रीम ले लेना होगा। उसके बाद आपको स्ट्रॉबेरी सिरप ले लेना होगा। उसके बाद आपको चॉकलेट सिरप ले लेना होगा। उसके बाद आपको मिक्स कट फ्रूट ले लेना होगा। आप कुछ भी फ्रूट कट करके मिक्स करके रख दीजिए। जैसे मैंने यहाँ पे लिया है कीवी, एप्पल, ग्रेप्स, स्ट्रॉबेरी। उसके बाद आपको डिजाइन के लिए स्ट्रॉबेरी स्लाइस 3 पीस निकालना होगा, कीवी स्लाइस, एप्पल स्लाइस। उसके बाद आपको कट फ्रूट नट्स ले लेना है। या उसके बाद ये खसखस ले लेना है, ये बाज़ार में मिल जाएगा आपको। ये राइस नूडल्स है। ये राइस नूडल्स को बॉईल करके आपको ठंडा पानी में रखना है। सबसे पहले तो एक ग्लास लेना है। ग्लास में आपको रोज़ सिरप डालना है, थोड़ा सा रोज़ सिरप डालना है। रोज़ सिरप डालने के बाद आपका जो राइस नूडल्स था ये भी थोड़ा सा आपको डालना है। उसके बाद आपको ये खसखस ले लेना है। खसखस आधा तक डालना है, जितना रखा था हम लोगों ने उसको आधा डालना है। उसके बाद आपको वनीला आइसक्रीम डालना है, थोड़ा सा वनीला आइसक्रीम डालना है। उसके बाद आपको जो कट फ्रूट रखे थे हम लोगों ने उसको डालना है, थोड़ा सा कट फ्रूट डालना है उसमें। उसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों, ये जो हम लोगों ने रखे थे कीवी का स्लाइस, एप्पल का स्लाइस और स्ट्रॉबेरी का स्लाइस, ये आपको डिजाइन में लगाना है। जैसे मैं ग्लास की साइड में लगा रहा हूँ, आपको भी ऐसे लगाना है, ताकि हमारा डिजाइन अच्छा दिखे। देखिए दोस्तों, कितना अच्छे से दिख रहा है हमारा ग्लास। उसके बाद हमें स्ट्रॉबेरी लगाना है। तीन स्लाइस कीवी लगाना है, 3 स्लाइस स्ट्रॉबेरी लगाना है, तो रेड ग्रीन दिखने में अच्छा दिखता है। उसके बाद आपको खसखस थोड़ा सा साइड में डाल देना है। उसके बाद आपको क्या करना है, स्ट्रॉबेरी आइसक्रीम डालना है। स्ट्रॉबेरी आइसक्रीम बीच में डाल देना है। इसका ऊपर आपने स्ट्रॉबेरी सिरप भी डाल सकते हैं, मैंने यहाँ पे नहीं डाला है। आप इसमें स्ट्रॉबेरी सिरप डाल सकते हैं। इसके बाद आपको थोड़ा सा राइस नूडल्स जो है साइड में डाल देना है, ताकि आपको दिखे। ये भी खसखस भी थोड़ा सा डाल देना है। उसके बाद आपको कट फ्रूट डाल देना है। ये मिक्स फलूदा है, स्पेशल जो है मैंने बनाया है, स्पेशल है। उसके बाद आपको थोड़ा सा स्ट्रॉबेरी सिरप, चॉकलेट सिरप ये डिजाइन के लिए डाल देना है साइड में। अभी मैं स्ट्रॉबेरी सिरप डाल रहा हूँ। उसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों, ये देखिए हमारा वो आइसक्रीम कितना सा अच्छा दिख रहा है, फलूदा कितना अच्छा दिख रहा है। उसके बाद आपको वनीला आइसक्रीम डालना है, ऊपर टॉप में वनीला आइसक्रीम डालना है। वनीला आइसक्रीम को अच्छे से डालना है। आइसक्रीम बनाने के लिए मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा और वीडियो की एंड में लिंक दे दूंगा। आइसक्रीम कैसे बनाते हैं उसका लिंक आप टच करके देख सकते हैं। उसके बाद हम लोगों ने जो रखा था एप्पल का स्लाइस, वो ऐसे चारों तरफ ऊपर टॉप में रख देना है। देखिए हमारा एप्पल कितना अच्छा दिख रहा है टॉप में रखने के बाद। उसके बाद आपको स्ट्रॉबेरी एक ऊपर रख देना है। साइड में आपको ग्रेप्स रख देना है, अंगूर जो काला अंगूर है। इसके बाद आपको कट्टे वाला जो नट्स है, काजू है,
वो सब ऐसे रख देना है। ऐसे आपको डिजाइन करके रख देना है। उसके बाद आपको स्ट्रॉबेरी सिरप जो है टॉप में थोड़ा सा डिजाइन के लिए डाल देना है। हमारा फलूदा हो गया रेडी। आप देख सकते हैं कितना अच्छे से बन गया है, बहुत ही सुंदर ही दिख रहा है। आप देख सकते हैं कितना अच्छे से बन गया है। फालूदा का जो रेसिपी है वो सबसे पहले वनीला आइसक्रीम ले लीजिए, उसके बाद चॉकलेट आइसक्रीम, स्ट्रॉबेरी आइसक्रीम ले लीजिए, मिक्स कट फ्रूट ले लीजिए, स्ट्रॉबेरी एंड चॉकलेट सिरप ले लीजिए, कट नट्स ले लीजिए, सेब नूडल्स ले लीजिए, बेसिल सीड्स ले लीजिए, स्लाइस कट फ्रूट ले लीजिए, रोज सिरप ले लीजिए। वीडियो अच्छा लगे तो कृपया लाइक कीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।